अबे डेरेक्स तोड़िया गुड मॉर्निंग। काहे की गुड मॉर्निंग यार, अभी तक बदन दुख रहा है। कल रात की पार्टी में लेकिन मजा आ गया कसम से। हाँ यार, तू तो नशे में इतना टून था कि मुझे भी नहीं पहचाना तूने, अपने भाई को भी नहीं पहचाना तूने। अरे वो दो बोतल अकेले जो गटक ली थी मैंने। हाँ, और उसके बाद झूम बराबर झूम शराबी झूम बराबर झूम हाँ। अबे छोड़ वो सब, चल अब नुक्कड़ पे दो सुट्टे मार के आते हैं। तो चलो। ओए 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 ओए, अरे बच्चे लोग कहाँ जा रहे हो? ओह चाचा जी प्रणाम। ओए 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 ओए, खुश रहे भतीजे, खुश रहे। ओ वैसे जा कहाँ रहे थे तुम लोग? चाचा जी हम लोग बाहर जरा चाय पीने जा रहे थे। अरे तुम लोगों ने वो कल रात वाला न्यूज नहीं सुना क्या? कौन सी न्यूज? अरे बेटा वही कि हमारे प्रधानमंत्री जी ने पूरे देश को लॉकडाउन कर दिया है कोरोना वायरस से बचाव करने के कारण, वो भी कल रात 12 बजे से यार। ओ ऐसा क्या? और हाँ, अभी पुलिस हर जगह पेट्रोलिंग कर रही है और अभी ऐसे वक्त में अगर बाहर चाय पीने जाओगे तो गर्मा गर्म पकौड़े जैसी सूंजी हुई कांडों के साथ वापस लौटोगे। रैंडिस की कसम। और ये लौंडा कौन है तुम्हारे साथ? अंकल ये मेरा दोस्त डेरेक्स है। पर जात किधर है भतीजे? अंकल दुरेंद्र एक्सोदिया डेरेक्स, इसके यहाँ सभी के नाम ऐसे ही हैं। इसके बड़े भैया मैन फोर्स मनीष फोर्सेदे और छोटी बहन कोहिनूर। ओह इसका बाप पॉर्न स्टार है क्या? नहीं अंकल, इसके पापा केमिस्ट है तो इसीलिए। तो फिर बाप का नाम क्या है भतीजे? लकी उमेश नारंगी दास लैंड। ओह अच्छा। और डेरेक्स ये मेरे बटुक चाचा। ओह बुटॉक चाचा। अरे बुटॉक नहीं बटुक चाचा। अरे रहने दे भतीजे, इस कॉन्डम की दुकान को और क्या सूझेगा। प्रणाम चाचा जी प्रणाम। अरे ठीक से तो छू बेटा, घुटने तक भी नहीं पहुंचा, बाप की छत्र छाया में ही रह गया। जोरेक्स तुझे पता है मेरे बटुक चाचा रैंड से खेलते हैं। ओह टोरंटो के दलाल हैं? अरे नहीं यार, साउथ अफ्रीका के बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं। जैसे यहाँ इंडिया में रुपए चलते हैं ना, वैसे ही वहां पे रैंड्स चलते हैं, रैंड्स। अरे वो सब अभी छोड़ भतीजे, देख मैं तुम सब के लिए क्या लाया हूं। फेस मास्क ये ले पकड़ तो जरा। अंकल मुझे ब्लैक कलर की देना। हाँ बेटा सारे ब्लैक कलर्स के हैं, मतलब कि गांड फटे तो फटे पर नवाबी ना घटे साहबजादे की। ओह थैंक यू अंकल, तुम मुझसे थोड़ी देर में ले लियो ब्लैक कलर की। उसमें चेक कर भतीजे, लाइफ बॉय सोप भी है। मिल गया। और हम बच्चों उससे दिन में 4 बार 20 सेकंड तक अच्छे से हाथ धोते जाओ दो। अंकल पर मैं डेटॉल यूज करता हूँ। डेटॉल हो तो अपने बाप की दुकान से मंगवा लेना यार, रैंडीज की कसम। कोई बात नहीं अंकल, ये भी चलेगा। और हाँ चीखते वक्त मुंह को साफ टिश्यू या हैंकरचीफ से ढक लेना और फिर यूज टिश्यू को कवर डस्टबिन में डाल देना यार, रैंडीज की कसम। और ये लॉकडाउन खत्म होने तक इधर उधर फिजूल की घूमना बंद कर दे यार। ओके अंकल, थैंक यू सो मच। थैंक्स अंकल। यूर मोस्ट वेलकम बच्चा लोग। और हाँ आप सभी छोटी छोटी बातों का ध्यान रखते हुए अपने आप को और अपने परिवार को कोरोना वायरस से सुरक्षित रख सकते हैं। स्टे होम, स्टे सेफ एंड सपोर्ट द नेशन इन दिस फाइट अगेंस्ट कोरोना वायरस। अब बाहर में जा मगर भीड़ भाड़ में नहीं, रंजीश की कसम। अबे तरुण यार अपील तो सही की चाचा जी ने, मगर यो हर बात पे रंजीश की कसम, ये थोड़ा बाउंसर नहीं जा रहा।
अबे तुझे अभी तो बताया कि साउथ अफ्रीका के बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं, तो इन्हें हर जगह हर वक्त सिर्फ रैंड्स ही रैंड्स नजर आते हैं। सही कहा मेरे भतीजे, रैंचीज की कसम।